लो भाई, किंग सुल्तान का पंप ये रखा है, किंग बहादुर घोड़े का रखा है। क्यों रे एमपी किंग, कहाँ छुप के बैठा है, बाहर निकल। अबे कौन गधा भौंक रहा है मेरे घर के बाहर? ना ना गधा नहीं, गधड़ी। अबे सुल्तान साले, तू भी मेरी टांग खींच रहा है। अरे गधड़ी भैया, मेरा बस चले तो मैं तुम्हें पूरा ही खींच दूं। सुल्तान भैया बता, इस गधड़ी का क्या करना है? अभी फील्डिंग सेट करवा दूं? अबे नमक हराओ, मेरा ही नमक करो, मेरी ट्रैक्टर की मारने की प्लानिंग कर रहे हो। मालिक मुझे लेकिन एक बात समझ में नहीं आई। अब क्या बात समझ में नहीं आई बे गधे? मैं तो आपका डीजल खाता हूँ, नमक थोड़ी खाता हूँ। अबे गधे, कहावत है, क्या करूं तुम लोगों का।